हे दोस्तों नमस्कार। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल डियर गुरुजी पर। तो दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि आरआरबी ग्रुप डी की जो आंसर की है वो जारी हो गई है और आज से जी हाँ शाम को 5 बजे से ही 19 जनवरी तक जो आपत्ति हैं आप दर्ज करवा सकते हैं क्वेश्चन गलत होने पर। तो काफ़ी सारे लोग के सवाल आ रहे थे, कमेंट भी आ रहे थे कि सर आपत्ति कैसे दर्ज करें, क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा गलत हैं, काफ़ी सारे लोगों के क्वेश्चन गलत है। तो यहाँ पर सबके सवाल बार बार आ रहे थे। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ जान के बहुत हैरानी होगी कि आपत्ति अगर आप दर्ज करते हैं तो प्रति प्रश्न आपको देनी होगी फीस। जी हाँ, फीस देनी होगी। तो चलिए पूरा न्यूज़ जानते हैं क्या है इस वीडियो में। इसके पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं आपको लगातार जो भी अपडेट्स हैं रेलवे से लेकर या कोई भी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड वो सारी अपडेट आपको देता रहता हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन को दबा लो। अगर आप सब्सक्राइब करोगे तो आपको जो स्टडी मटेरियल है आपके एग्जामिनेशन से रिलेटेड वो आपको मैं प्रोवाइड करता रहता हूँ अपने टेलीग्राम ग्रुप के माध्यम से। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर बेसिकली। तो यहाँ पर देख सकते हैं आरआरबी ग्रुप डी आंसर की 2018 ऑब्जेक्शंस। जी हाँ, आरआरबी ग्रुप डी भर्ती परीक्षा की उत्तर कुंजी पर आपत्ति आज से दर्ज करवाई जा सकती है। ग्रुप डी लेवल 1 सीबीटी परीक्षा की उत्तर कुंजी कुछ दिन पहले ही जारी हो गई। उम्मीदवार अपने आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के आंसर की चेक कर सकते हैं। यानी कि जो आपकी ऑफिशियल आरआरबी है, जैसे कि इलाहाबाद किसी ने भरा होगा, किसी ने अजमेर, किसी ने अहमदाबाद, जहाँ का भी भरा है आप वहाँ पर जाके चेक कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपने चेक कर लिया है तो आप सबको पता है कि काफ़ी सारे आंसर जो है गलत है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं एक चीज़ छपा है कि अगर किसी उम्मीदवार को किसी प्रश्न के प्रति कोई आपत्ति है तो वह उसे ऑनलाइन माध्यम से दर्ज करवा सकता है। और यह आपत्ति आज शाम यानी कि आज के शाम 5 बजे से 19 जनवरी रात 12 बजे तक दर्ज करवाई जा सकेगी। और 19 जनवरी के बाद कोई भी आपत्ति स्वीकार नहीं की जाएगी और आपत्ति के लिए प्रति प्रश्न 50 रुपये का भुगतान करना होगा। जी हाँ, आपत्ति के लिए आपको प्रति प्रश्न 50 रुपये का भुगतान करना होगा। देख सकते हैं कि अगर आप एक एक प्रश्न आपत्ति दर्ज करवाते हैं तो उसके लिए आपको 50 प्रश्न भुगतान करना होगा 50 रुपये का। और उसके अलावा अगर आपकी आपत्ति सही पाई गई तो पैसे वापस कर दिए जाएंगे, अन्यथा नहीं। यानी कि अभी आप तो समझ लो कि इस बार तो हर सब में यही सब कर दिया है। आप लोग बताइएगा इनका ये डिसीजन सही है नहीं सही है, क्योंकि अभी पिछला पैसा तो वापस किसी का है। आई होप किसी का पैसा पिछला वाला वापस नहीं आया है। अगर किसी का आया हो तो भाई वो भी कमेंट करके बता देना। और यहाँ पर देख सकते हैं आपत्ति दर्ज करवाने के लिए उम्मीदवारों का प्रश्न का आईडी का जिक्र करना होगा। इसके अलावा अगर किसी ऑप्शन के प्रति कोई आपत्ति है तो उसके लिए भी आपत्ति दर्ज कराई जा सकती है। तो आप लोग जा करके जिसका मन है वो दर्ज कराओ, क्योंकि दर्ज तो करवाना बनता है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर रॉन्ग दिए गए हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दूंगा जहाँ पर आप जाकर के चेक कर सकते हैं कैसे आपको आपत्ति दर्ज करवानी है। तो उसका भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ में आप जाकर के चेक कर सकते हैं। तो आप लोग कमेंट करके बताना कि भाई इनका ये जो फैसला है कैसा फैसला है, सही फैसला है नहीं फैसला है। क्योंकि 50 रुपये मतलब एक प्रश्न के 50 रुपये, अगर किसी के पास मतलब 10-10 क्वेश्चन 12-12 क्वेश्चन हो तो सीधे सीधे उसके 500-600 रुपये चले जाएंगे। वो पता नहीं उनका पैसा कब तक वापस आएगा, क्योंकि अभी तक तो जो पुराने पैसे थे वो तो वापस आए नहीं, जो हम लोग को फॉर्म भराते वक्त जमा किए गए थे। तो आप लोग यार कमेंट करके बताओ कि ये फैसला सही है नहीं सही है। और कुछ मायनों में देखा जाए तो सही है, क्योंकि कुछ लोग जानबूझ के गलत आपत्ति दर्ज करवा देते थे। तो उस पर तो लगाम लगेगा ही लगेगा। जो एक सीरियस कैंडिडेट होंगे जिनको क्या बोलते हैं सही में क्वेश्चन पे लग रहा होगा कि आपत्ति है तभी वो दर्ज कराएंगे, नहीं तो कुछ लोग तो ऐसे ही आपत्ति कर देते थे, उनको बस अपना लगता था कि हाँ सही है। तो दोनों तरफ से देखा जाए तो एक तरफ से सही है, वही होता है ना, मानो तो मैं गंगा माँ हूँ ना मानो तो बहता पानी। वही सेम चीज़ यहाँ पर भी कंडीशन लागू होती है। तो आप लोग कमेंट करके अपने विचार जो है जरूर प्रकट कीजिएगा। इसके अलावा चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपको लगातार आपको अपडेट्स देता रहता हूँ। तो अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद जय भारत। मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में।